हल्की सी धूप में लूं, हल्की सी छाया में लूं, क्योंकि ठंड भी लग रही है। आलस जैसा आता है दोपहर को थोड़ा, और धूप भी है, अच्छी धूप खिल रही है, हवा चल रही है हल्की। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर तो नीतू लेटी हुई है आराम से, ये सोने लग रही है। ये रेगिस्तानी फूल है, इसको रात को नींद नहीं आई थी, इसका तबीयत खराब हो गई थी, पेट में दर्द हो रहा था इसके। ये देखिए आराम करने लग रही है। और देखिए ये है रेत के टीला, कितना ऊंचा है बहुत। ये किसका पेड़ है, हमारे यहाँ किसका बोलते हैं, अका का, अके का है, अका, अके का पेड़ है। देखिए यहाँ पर ना ये अके की लकड़ियों को चूल्हे में जलाते हैं, लेते हैं, इसमें से दूध निकलता है। बहुत होते हैं ये अका के पेड़ यहाँ पर। बहुत तेज आवाज आई, अब तो वो निकल गया, बहुत स्पीड से आई थी उसकी आवाज, क्योंकि बॉर्डर के नजदीक ही नजदीक हैं हम। स्वागत है दोस्तों आपका आज के हमारे एक नए ब्लॉग में, एक नए दिन की शुरुआत में। आप सभी को राधे राधे। दोस्तों आपने पिछला ब्लॉग देखा होगा, मैंने इसी जगह पर एंड किया था क्योंकि काफी बड़ा हो जाता। और हम बैठे हैं राजस्थान की रसोई में बहन के साथ, पिछले ब्लॉग में भी थे। और बहन बना रही है खाना, बाजरे की रोटी। देखिए कितनी अच्छी आ रही है, फूली फूली, सोगरा, सोगरा बोलते हैं। और देखो बनाने की भी स्टाइल देखो, और देखो कितनी बड़ी बड़ी फूली फूली आ रही है रोटी, बहुत अच्छी है। और ये दादी है, मुझसे मिलने के लिए आई। बताया दादी ने कि घर पे मतलब कोई आया है। क्या बोला था दादी आपसे, कौन आया है? आया मैडम आया, मैडम आया, मैडम आया। हाँ। देखना आया, दादी से बोला किसी ने एक मैडम आया है, तो दादी देखना आए हमको। बहुत अच्छी दादी है, बहुत प्यारी है दादी। और इस जमाने में भी दोस्तों दादी ने सोना और चांदी पहन रखा है, जो 1 लाख से ऊपर हो गया सोना, और चांदी भी हो गई है 5-6 लाख। कितनी है चांदी पता नहीं है रेट मुझे, 1.5 लाख है। और सोना भी 1.5 लाख के पार है। देखिए सोने के चांदी के हैं। देखो ये पंजेब भी है ना, ये भी बहुत वजनदार है। और ये भी है दादी का, गले में कंठी पहन रखी है। और देखिए टोटो, ये नाम मुझे बड़ा अच्छा लगा, टोटो, टोटिया, टोटिया। बहुत अच्छी डिजाइन, बहुत अच्छी है दादी। और ये भी सोने का है दादी, सोने भाई, ये वैसा ही है। अच्छा ये तो वैसा ही है, दादी ने शौक किया में पहनते हैं, यहाँ पे सभी पहनते हैं, मैंने भी पहना है शौक में। हमारे यहाँ नहीं पहनते हैं, दादी इधर पहनते हैं। और 70 साल की उम्र है दादी की। देखिए स्नान। हाँ दोस्तों दादी ये बोलती है तो मेरे कुछ समझ में नहीं आता, फिर मैं भैया से पूछती हूँ, भैया उसी बात को हिंदी में मुझे बताते हैं जब मेरी समझ में आता है। दादी बोल रही थी अभी मैं मतलब नहा के नहीं आई हूँ, बाद में नहाऊंगी। पोती बोल रही है गर्म पानी कर लो। तो ये बात दादी ने अपनी मारवाड़ी में बोली, मेरे समझ में नहीं आई। ठीक है, तो यही घर तो नहीं है दादी का, इधर वाला है जो सामने है, सामने वाला। अच्छा सामने वाला है। अच्छा हाँ, अच्छा चूर के खाती हो रोटी? पहला ये चूर लो यो, हाँ पका सब्जी है का, हाँ रोटी माथे दे लूं चूर के। अच्छा पके बाद गरम गरम आर हो रही थी, खा ले जी मिले में। अच्छा अच्छा, ट्यूबवेल है यहाँ पर, हाँ ट्यूबवेल है। अच्छा अच्छा, घर का ट्यूबवेल है। हाँ ये और ज्यादा बड़ी है, ये लास्ट की रोटी है, ज्यादा था इसलिए और बड़ी बना दी आपने। हाँ वैसे बोलते भी हैं कि बाद की रोटी लास्ट वाली बड़ी बनाते हैं। हाँ उसे क्या है, बड़ा परिवार रहे, ऐसे छोटी रोटी नहीं बनाते, छोटी नहीं बनाते हैं। राजस्थान में घूमे मतलब। हाँ रोटी बनाऊं थी, पापा बोलता कि लास्ट टाइम रोटी मोटी बनाया कर। अच्छा अच्छा, मोटा बड़ा परिवार रहे खूब, इसलिए। हाँ सीख जाएंगे राजस्थान में धीरे धीरे, बहुत सीख गए फिर भी हम। दादी से मिलके जाऊंगी, खाना खा ले फिर आपसे मिलके जाऊंगी, बिना मिले नहीं जाऊंगी। मैडम मार पोती मार घर ले जाऊं। हाँ तो ही करूं। हाँ हाँ पोती बनाता रही हूँ, मेरी पोती जैसी है, मैं अपनी पोती को बताऊं, हाँ घर बताऊं। हाँ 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 ठीक है ठीक है, मिलके जाऊंगी आपसे। ठीक है, आप धूप सेक लो, धूप में बैठ जाओ। ठीक है दोस्तों, खाना हमारा बन गया, रेडी हो गया। सब्जी हमारी बन गई थी हल्दी की, ये है हल्दी की सब्जी और बाजरे का। और ये है हलवा जो रात को बनाया था, इसे गरम कर लेंगे, उस पर रख दो, हाँ गरम हो जाएगा। और रोटी बनी है गेहूं की और बाजरे की, बहन ने बनाई है। अब सभी लोग हम एक साथ बैठ के किचन में ही खाएंगे। दोस्तों राजस्थान में यही प्यार बहुत अच्छा लगता है कि सभी लोग एक साथ बैठ के खाना खाते हैं। रात में मैंने और बहन ने एक ही थाली में खाना खाया था,
एक साथ बैठ के दोनों ने एक साथ ही खाया था। ये आ गई हल्दी की सब्जी, कितनी शानदार है ना। कितनी थोड़ी रखना, हाँ और ले लेंगे भाई। बाद में ले लेंगे, हाँ पहले थोड़ी रखो। ये आ गई हल्दी की सब्जी, गेहूं की रोटी और हल्दी की सब्जी बहन ने दे दी है इनको, सबसे पहले खाएंगे। और इधर कर रहा है हलवा गरम, जो रात हमने बनाया था बहन ने भी लगा ली है अपनी थाली। देखिए रोटी रखी है, रोटी के ऊपर ही रखी है हल्दी की सब्जी, और फिर ऐसे तोड़ तोड़ के रख लेते हैं रोटी को। और ये है दही, रात भी बहन ने खाई थी ना, तो ऐसे तोड़ तोड़ के रख ली थी, फिर हमने ऐसे फौरा उठा उठा के खाई थी। देखिए दोस्तों, खाना खा रहे थे, ये खा रहे थे गेहूं की रोटी, लेकिन बहन बोली नहीं, बाजरे की जो रोटी बनाई है इसको चूर लो, फिर इसमें सब्जी मिलाओ और दही डालो, जब आप खाओ तो इसमें अलग ही टेस्ट आएगा। तो ये खा रहा है बाजरे की रोटी चूर के और सब्जी डाल के हल्दी की। आज पहली बार खा रहा है ये बाजरे की रोटी, और ऐसे सब्जी में चूर के और हल्दी वो में डालना दही, टेस्ट है। दही डाल लो थोड़ी सी, हाँ देसी खाना खिला रहा है आज इनको, देसी खाना खा रहा है। उसमें डाल लो रोटी में, हाँ उसमें रोटी में दही डाल लो। नहीं अच्छा, ऐसे ही खा लो तो पी के। और इधर मैं और बहन खा रहे हैं, दोनों बहन अपने लिए भी बनाओ ऐसे चूर के रोटी। हाँ और इधर बहन भी बना रही है अपने लिए चूर के रोटी, ऐसे बाजरे की रोटी चूर ली है और उसमें डाल ली है हल्दी की सब्जी। अब खाएंगे मैं और बहन दोनों एक साथ बैठ के। हमने भी चूर ली है अपनी रोटी, देखिए बहन ने बना दी बाजरे की रोटी और इसमें हल्दी वाली सब्जी है जो डाल के सबसे पहले खिलाऊंगी बहन को। खा लो, राजस्थान का प्यार होता है ये। अच्छी है, अच्छी है। तो दोस्तों खाना पीना हमारा हो गया। आज हमने खाई हल्दी की सब्जी से रोटी, हाथ देख के बता सकते हो, कपड़े भी हो रहे हैं मेरे तो। और अब हम यहाँ से जा रहे हैं आगे, भैया और भाभी से मिलके जाएंगे। अभी दिखाएंगे आपको भाभी और बच्चे सबसे मिलके। बहुत अच्छे भैया हैं, भाभी भैया से भी ज्यादा 4 गुनी अच्छी हैं। बहुत प्यार से रखा हमें, बहुत अच्छे हैं, रियल में बता नहीं सकते हैं। राजस्थान के लोग रियल में बहुत अच्छे होते हैं। आप लोग बोलते हो कि बार बार राजस्थान जाते हो, दोस्तों इसलिए राजस्थान आते हैं कि राजस्थान के लोग बहुत अच्छे होते हैं सच में। आ जाओ फोटो करेंगे एक साथ। तो बहन के साथ में लेते हैं फोटो। बहन की भी फेसबुक है, बहन भी चालू कर रही है अपनी फेसबुक पर, तो इनको भी सपोर्ट करना। किस नाम से आपकी फेसबुक? नैना, नैना नाम, नैना के नाम से बहन की फेसबुक है। बहन को भी सपोर्ट करना दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा प्यार देना, बहन भी आगे बढ़े अपना। दोस्तों ये है भैया और ये है भैया की वाइफ, जो भाभी मेरी भाभी हैं। बच्चों ने भी मुझे बुआ बना लिया है। बच्चे बहुत अच्छे हैं, छोटे छोटे दोनों भैया भाभी के, और भैया भाभी बहुत अच्छे हैं। अब हम यहाँ से जा रहे हैं, भैया भाभी से लेते हैं विदा, आगे चलते हैं, आगे की जर्नी हमारी स्टार्ट रहेगी। चलो ठीक है, तो भैया हैं भाभी राधे राधे। बुआ जी जा रही हैं, फिर आ जाओ, फोन देख रहे हैं बच्चे, आ जाओ बुआ जी जाएं। बाय बाय कर दो, बाय बाय कभी करो, बाय बाय करो, आ जाओ। बुआ जी जा रही है, इसने ज्यादा प्यार दिया है, बोल रहा था ये मेरी बुआ जी है। आ जा, गया, आएगा कुछ लेके आ रहा है। हाँ हाँ, और चॉकलेट भी दूंगी। हाँ हाँ, लो बाय बाय, आना बुआ जी के यहाँ, ठीक है? हाँ बाय बाय। बहुत अच्छे बात, ठीक है। तो भाभी जाते हैं, आप आना कभी हमारे यहाँ, ठीक है ना? जब भी मन करे आप जब आ जाना, आधी रात बस फोन कर देना, और बात करने का मन हो तो फोन कर। मैं इसलिए नहीं करती हूँ कि थोड़ी बात कम समझ में आती है ना हमारे, इसलिए। पर आना, बहुत अच्छी है रियल में भाभी, ठीक है। आपका खाना पीना बहुत अच्छा, देखो हाँ हाथ हो रहा है, बता सकते हो आज हमने किसकी सब्जी बनाई दोनों ने और खाई है, हल्दी की सब्जी। 2 दिन तो मिटेगी नहीं। हाँ 2 दिन नहीं मिटेगी, बहुत प्यारी है, इनके बच्चे भी बहुत प्यारे हैं। ठीक है, राधे राधे है, आना। दोस्तों फाइनली हम वहां से निकल लिए, और मैं अपने अगर हाथों को दिखाऊंगा आपको तो अभी भी पीले हो रहे हमारे हाथ। दोस्तों चार्जर वगैरह मेरे गर्दन में लगा हुआ है, अभी रखूंगा इसको। दोस्तों बिल्कुल डेजर्ट का इलाका है, और ये एक गांव था जहां पर हम रात में रुके। यहाँ से 8 किलोमीटर फिर आएगा वो पाचौड़ी। और सब्जी भाभी जी, अब इस वीडियो को कभी भी आप भैया देख रहे हो पीछे, लाजवाब दोनों, मतलब रात वाली भी और ये दिन वाली भी सब्जी तो गजब ही थी, गजब।
तो दोस्तों चलिए अब धीरे धीरे हमारी यात्रा आगे रहेगी स्टार्ट। देखिए दोस्तों अब बिल्कुल डेजर्ट की ये रोड आएंगी ऐसी। हम बिल्कुल दोस्तों इलाके से निकल रहे हैं, बॉर्डर के इलाके से, जो पाकिस्तान बॉर्डर है उसके इलाके से निकल करके जा रहे हैं। ये मेरे को बहुत अच्छी लगती है, ये लोकेशन जो चल रही है ना बहुत गजब लगती है। और ये अगर इसमें हो रात तो है बात कुछ अलग ही। तो अभी चलते हैं, देखते हैं हमारी गाड़ी कहाँ जा करके रुकेगी और जो भी होता है हम आपको दिखाते चलेंगे, बताते चलेंगे। दोस्तों देखिए गाड़ी हमारी चलती जा रही है, दांगती जा रही है और आप लोकेशन देखिए कैसी लग रही है। ये रोड बिल्कुल डेजर्ट के बीच में से सुनसान। और अभी एक यहाँ से दोस्तों नील गाय गई थी और इसलिए थोड़ा सा स्लो चल रहा हूँ क्योंकि अभी क्रॉस करके गई थी, कोई भरोसा नहीं है। जंगल है दोस्तों, ये चारों तरफ जितने भी पेड़ देख रहे हैं या तो बेर के पेड़ हैं या फिर कटीले बेर जो होते हैं वैसे वाले छोटे वाले वो, या फिर वो है बम्बूल है और ऐसे ही मतलब कटीले कटीले पेड़। और सिंगल रोड है छोटी सी। हम लोग अब पहुंच चुके हैं पांचोड़ी। पांचोड़ी एक जगह है यहाँ पर और छोटा सा एक कस्बा जैसा। तो दोस्तों यहाँ पर अब मुझे वीडियो वगैरह अपनी अपलोड वगैरह करनी है तो टाइम लगेगा और तो थोड़ी देर बाद में दोस्तों अब आपसे मिलते हैं। यहाँ पर अब पहले मैं वीडियो वगैरह अपलोड करता हूँ, वो पीछे भाई आ भी रहे हैं जो डॉक्टर साहब हैं। तो मैं यहाँ पर कहीं हम गलत तो नहीं आगे, नहीं वैसे सही आए। तो चलिए दोस्तों अभी पांचोड़ी में रुकते हैं, वीडियो वगैरह डालते हैं, फिर आगे मिलते हैं आपसे। वीडियो डल चुकी है और पब्लिश्ड में अभी थोड़ा आगे जा करके कर दूंगा। धूप खिल रही है दोस्तों और आज के टेम्परेचर भी गर्म रहेगा क्योंकि वो नहीं है, हवा नहीं है आज। तो दोस्तों अभी देखिए हम निकल के जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं ये पता नहीं है, वो समय वक्त ही बताएगा। Continue on Nagaur Road for 800 meters. गूगल माता बोल रही है कि नागौर रोड है। तो चलिए दोस्तों जर्नी को रखते हैं स्टार्ट। दोस्तों ये गांव है, कस्बा है, इसका नाम है पांचौड़ी। तो पांचौड़ी से अभी हम क्रॉस हो रहे हैं। ये मैं पांचौड़ी कई बार यहाँ आया हुआ हूँ, कल पहले ब्लॉग देखा होगा आपने, तो वो भी हम रात में आए थे, इसमें दिन में भी आए थे, वही है। तो चलिए दोस्तों पांचौड़ी को क्रॉस करते हुए निकलते हैं। दोस्तों यहाँ से अब हम लेफ्ट, अब ये बोल रही है कि आप यहाँ से लेफ्ट हो जाओ। देखते हैं लेफ्ट होकर के। चलिए जी हो गए गूगल माता। Continue on State Highway 87A for 53 kilometers. 53 किलोमीटर बोल रहा है दोस्तों। यहाँ पर लिखा हुआ है रंजीतपुरा बज्जू कोलायत बीकानेर 119। चलो ये वाला रूट लेना है दोस्तों। नौखा भी जाना है। हाँ दोस्तों दोपहर के बज रहे हैं 12, सवा 12 बजे का समय हो गया है। तो थोड़ा आलस सा भी आ रहा है, गाड़ी चलाने में हो रही है परेशानी इनको भी और मुझे भी आ रहा था आलस सा। तो थोड़ा हमें अच्छी जगह मिली यहाँ पर, एकदम डेजर्ट का टीला है, खूब ऊंचे ऊंचे जो टीले होते हैं ना मिट्टी के, वो वाले रेत के यहाँ पर। तो छाया भी है, तो सोच रहे हैं गाड़ी को लगा लेते हैं और घंटे 2 घंटे करते हैं आराम यहाँ पर। तो गाड़ी को लेके आ रहे हैं और थोड़ा आराम करते हैं। धीरे धीरे लाना, फंसेगी तो नहीं। ले आओ ले आओ। कांटे से वैसे झरकटी जैसी है ना ये कांटे, यही लगा दो। तो यहाँ पर लगा लेते हैं दोस्तों अपनी गाड़ी को, बस लगा दो बैक करके, क्योंकि आलस जैसा आता है दोपहर को थोड़ा। और धूप भी है, अच्छी धूप खिल रही है, हवा चल रही है हल्की हल्की, ठंडा मौसम है, गर्मी ज्यादा नहीं है। और यहाँ चटाई डाल लेंगे धूप में तो थोड़ी देर आराम करेंगे। और यहाँ एक बेर का भी पेड़ है और पता नहीं ये किस चीज का होता है पेड़, वो मैं दिखा दूंगी, उसी की छाया में बैठेंगे। यहाँ पर पेड़ बबूल वगैरह के वैसे ही ज्यादा होते हैं। इधर गाड़ी नहीं लगा पा रहे हैं, अभी लगाएंगे, बैक करके लगा रहे हैं क्योंकि जाएंगे तो फिर ऐसे ही सीधे चले जाएंगे इसी रोड पे। हम आगे को जो भी अच्छा मिलेगा नया दिखेगा वो हम आपको दिखाते जाएंगे। आप घर बैठे बस एंजॉय करना हमारी वीडियो। लगा दी भाई डेजर्ट है। हाँ अच्छा लग रहा है। यहाँ लेटेंगे थोड़ी चटाई वटाई डाल के, आराम करेंगे, आराम से वीडियो बनाते हैं। हाँ बस यही रहने दो, बस तो धीरे धीरे वीडियो बनाते हैं, आराम से अच्छी अच्छी चीजें दिखाते हैं आपको।
जो मिलता है, हमें अच्छा लगता है वही दिखाते हैं आपको। आपको हमारे ब्लॉग कैसे लगते हैं एक बार बताना राजस्थान के। और दोस्तों राजस्थान में लोग तो रियल में इतने अच्छे होते हैं, इतने प्यारे होते हैं कि बहुत ज्यादा, तो इसलिए हम आते हैं राजस्थान। ये भी आ गए गाड़ी मेरे को से तो वैसे ही राजस्थान से बहुत प्यार है। इनको तो राजस्थान से प्यार है और मुझे भी करवा दिया इन्होंने प्यार राजस्थान से। ला ला के राजस्थान, ला ला के राजस्थान, तो मुझे भी हो गया है राजस्थान से प्यार। तो मैं तो सोच रही कि थोड़ी सी जगह राजस्थान में ही लूंगी, यहीं पर अपना कच्चा घर होता है वो बनवाऊंगी। बताना दोस्तों आप लोग ये मेरी राय सही है या नहीं। मैं सोच रही थोड़ी सी जगह लूं और राजस्थान में ही अपना जो कच्चा घर होता है वो बनवा लूं, यहीं रहें। मतलब आ जाएंगे अपने वहां से, अपने घर पर रुकें, वीडियो वगैरह बनाए, शूट करें, घूमें, फिर चले जाएं अपने यहाँ पर। बताना ये मेरी सलाह कैसी है। मैंने निकाल लिया है और तकिया भी निकाल लेती हूँ, क्योंकि फिर करेंगे मुझे परेशान के तकिया लेके आ मेरे लिए। और मैंने अपने ले लिया स्वेटर अपने लिए रखने के लिए। और आ जाइए, लॉक कर देना गाड़ी को और करते हैं थोड़ी देर यहाँ पर आराम। हम छाया मिल गई है, अच्छी थी। तपती धूप में तपते रेगिस्तान में दोस्तों हमको थोड़ी सी छाया मिल गई है और यहाँ पर हम डालेंगे अपनी अब चटाई और थोड़ी देर करेंगे आराम। साफ है, वैसे कुछ नहीं है, गाय वाय का गोबर वगैरह है बस वही, क्योंकि गाय वगैरह यहाँ पर घूमती रहती हैं। और दोस्तों ये पेड़ भी मिल गया मुझे, जो ये खीप का होता है, खीप का ही तो है, इससे वो बनाते हैं, वो डालते हैं जो घर पे बनाते हैं छप्पर वगैरह, जो ये इसका बनाते हैं। देखो ये होती है खीप, इसमें से ना बारिश नहीं जाती है, बहुत मोटा और हैवी होता है ये पौधा है। जो गई नीचे तो डाल लेती हूँ चटाई, नहीं डालनी। धूप हल्की सी धूप में लूं, हल्की सी छाया में लूं, क्योंकि ठंड भी लग रही है, छाया में ले लूं। लेट जाओ सेल्फी स्टिक। अरे लगा तो लूं, घुस जावेगी। दोस्तों दोपहर के बज रहे हैं 12:30 और नीतू कर रही है उधर आराम। दोस्तों मैं वीडियो एडिट वगैरह कर रहा था अपनी। यहाँ पर दोस्तों हमने खड़ी कर दी है अपनी गाड़ी को। देखिए दोस्तों दोपहर के बज रहे हैं 12 और वो देखिए दोस्तों बिल्कुल बॉर्डर का इलाका जो रेगिस्तान का है ना, ये मुझे बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर तो नीतू लेटी हुई है आराम से, ये सोने लग रही है। और वो देखिए दोस्तों सामने आपको टीले ही टीले दिखाई दे रहे होंगे, ये देखिए। अब वहां पर जाकर के आराम करते तो हमारी गाड़ी तो वहां तक नहीं जा पाती, परंतु और चढ़ने में भी बहुत दिक्कत आती है। तो यहाँ पर गाड़ी खड़ी कर दी है दोस्तों। रेगिस्तान में ये पेड़ बहुत मिलते हैं दोस्तों, ये है ना क्या बोलते हैं इसको आपके यहाँ, एक बार कमेंट करके बताना। ये देखिए इस पर फूल कैसा आता है, मक्खी भी लगी हुई है इस पर, एक मधुमक्खी है कैसी है। ये रेगिस्तानी फूल है और यहाँ पर खड़ी हुई है दोस्तों अपनी गाड़ी ये, और नीतू कर रही है वहाँ आराम। चलिए दोस्तों छाँव की थी हमने तलाश, तो थोड़ी सी हमें छाँव मिल गई है यहाँ रेगिस्तान में। यहाँ पर लेट करके अब करते हैं आराम और अपना काम वगैरह भी करूँगा वीडियो का, फिर निकल जाएंगे दोस्तों और आगे तो आपको दिखाएंगे। दोस्तों ये आज हमारा कैंपिंग का वीडियो रहेगा बस ये यहाँ तक। तो आपको दोस्तों एक बार कमेंट करना है कि हमारा वीडियो कैसा रहा। फिलहाल दोस्तों मैं भी करता हूँ थोड़ी सी देर आराम, क्योंकि थकान हो जाती है चलते चलते। ये तो आराम से घोड़े बेच के सो रही है, इसको कुछ भी नहीं है जानकारी, सोने दो इसको, क्योंकि इसको रात को नींद नहीं आई थी, इसका तबीयत खराब हो गई थी, पेट में दर्द हो रहा था इसके। तो मैं थोड़ी सी देर वीडियो वगैरह एडिट वगैरह करता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर ना कटीले पौधे वगैरह बहुत हैं। मेरे सामने है एक बम्बूल का, और सॉरी बेर का, जो कटीले बेर होते हैं ना, ये कटीले ही होते हैं सारे के सारे, वैसे बेर के तो आप बोलोगे, परंतु इसके कुछ अजीब हैं कांटे, वो दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए इसके कांटे देखिए कितने लंबे लंबे भाई, कुछ ज्यादा ही लंबे कांटे वाला पेड़ है ये। और दो तरह के मुड़े हुए वाले भी है जो हमारे यहाँ होते हैं, ये देखिए ये मुड़े हुए भी हैं और ये देखिए सुई जैसे लंबे लंबे भी हैं। तो इन ऐसे ही मिलते हैं दोस्तों यार रेगिस्तान में। ये चींटियां अपना खाना पीना लेकर के जा रही हैं अपने घर, धूप में से अपने घर में जा रही हैं दोस्तों। ये देखिए यहाँ कर रही है नीतू आराम चींटियों के पास में।
बैठ करके। ये देखिए आराम करने लग रही है इसमें डेजर्ट में। देखिए दोस्तों, एक इतने डेजर्ट में मेरे को खिला हुआ पौधा दिखा है। बिल्कुल ऐसा लग रहा है ना जैसे कि वो होता है सूरजमुखी। सूरज की तरफ ही दोस्तों इसने मुंह कर रखा है। पता नहीं ये रेगिस्तानी सूरजमुखी तो नहीं है। ये रहा देखिए सूरज, सूरज की साइड में कर रखा है इस सूरजमुखी ने फूल ने मुंह, परंतु ये सूरजमुखी का नहीं है। चलिए, मैं तो टाइम पास कर रहा हूँ, आपको दिखा रहा था ऐसी चीजें। नीतू ने अपना काम सोने का कर लिया भाई। दोस्तों हमने काफी देर यहाँ पर आराम कर लिया और बहुत देर हो गई हमें आराम करते करते। एकदम शांतिपूर्वक जगह है, कोई शोर शराबा नहीं है। और देखिए ये है रेत के टीला, कितना ऊंचा है, बहुत है। देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने काफी देर आराम किया, बहुत देर। एकदम शांतिपूर्वक जगह है, कोई शोर शराबा नहीं है और बहुत अच्छी धूप खिल रही है। हमारे यहाँ मौसम बहुत खराब है। अभी पापा से हमारी बात हुई तो हमारे यहाँ तो धूम धड़ाके से बारिश हो रही है खूब तेज, और यहाँ खिल रही है धूप देखिए। और रेत के टीले हैं, उन पर ही खड़ी है बम्बूर। और ये किसका पेड़ है, हमारे यहाँ किसका बोलते हैं, अका का, अके का है, अका, अके का पेड़ है। देखिए यहाँ पर ना ये अके की लकड़ियों को चूल्हे में जलाते हैं। ये हमारे यहाँ छोटे छोटा होता है अका, यहाँ पर तो ये बहुत बड़ा होता है, तो जलने के भी काम आता है। इनको ऐसे तोड़ लेते हैं, इसमें से दूध निकलता है। बहुत होते हैं ये अका के पेड़ यहाँ पर, तो बहुत अच्छा लग रहा है। डेजर्ट में है, एकदम बॉर्डर के किनारे हैं, नजदीक। और हवाई जहाज की भी आवाज आ रही है, लड़ाकू विमान है। बहुत तेज आवाज आई, अब तो वो निकल गया। बहुत स्पीड से आई थी उसकी आवाज, क्योंकि बॉर्डर के नजदीक ही नजदीक हैं हम, ज्यादा दूर नहीं है। देखिए बॉर्डर के नजदीक नजदीक हैं हम, और आवाज भी आ रही होगी आपको लड़ाकू विमान की। देखिए सुनिए, आ रही है ना। गया, सूरज आ रहा है तो मुझे दिखाई नहीं देगा, लेकिन आवाज तो आ रही है। और देखिए ये है डेजर्ट, एकदम ऊपर टीले पे थोड़ा चढ़ने की कोशिश करते हैं, कांटे बहुत हैं। गया दोस्तों, बहुत ऊपर आ गई चढ़ के, सांस फूल गई। इस मिट्टी में ना जितना ही चढ़ते हैं ऐसे ही पैर नीचे को जाता है, और चप्पल खोल नहीं सकते क्योंकि कांटे हैं यहाँ पर बहुत। ये बहुत लंबे लंबे कांटे ऐसे छिल जाते हैं। ये यहाँ पर ना लकड़ियों को काट काट के डाल जाते हैं, फिर ले जाते हैं, क्योंकि चूल्हे में जलने के काम आती है। ऐसे ऊपर भी है। दोस्तों हमने यहाँ पर काफी देर आराम कर लिया, तकरीबन हम 1-1.5 घंटे रहे यहाँ पर। और अब छाँव भी काफी दूर दोस्तों दूर चली गई। और हमारे यहाँ का दोस्तों मौसम बहुत खराब है। वो देखिए हमने इतनी दूर अपनी गाड़ी को खड़ी कर दिया था। दोस्तों हम ऊपर तक घूम करके आए वहां तक, और अब हम दोस्तों यहाँ से चलिए अपनी चटाई वटाई लेते हैं, क्योंकि हम है घुमक्कड़ जाती, हमारा काम है घूमना। पता नहीं आज यहाँ तो कल कहीं फिर। तो दोस्तों चलिए चलते हैं। ये जगह बहुत ही अच्छी लगी मुझे, बहुत ही प्यारी लगी। अब हम चलते हैं अपनी आगे की डेस्टिनेशन, सॉरी नहीं बोल रहा हूँ मैं आगे के सफर पर। सफर रहेगा जारी। चलिए सामान वगैरह रखता हूँ गाड़ी में। ओहो कटीला काजल वाली पैर में लग गई। देखिए दोस्तों मेरे इससे लगा पैर में, फाड़ दिया। और दोस्तों बहुत देर से यहाँ पर ना हवाई जहाज की, इसकी लड़ाकू विमान की आवाज आ रही है। पता नहीं कैसे गश्त सा लगा रहा है। ओहो ब्लर हो गया। हाँ पता नहीं हमें देख रहा है क्या कर रहा है। दोस्तों डेजर्ट है ना, तो पता नहीं क्या है, कौन सा है जहाज वगैरह। चलिए दोस्तों, नीतू गई है चटाई लेने के लिए, चटाई लेके आएगी फिर। दोस्तों अब यहाँ से अपना सफर रखते हैं, हम आगे की तरफ जारी बताते रहेंगे, दिखाते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों बहुत देर हमने आराम कर लिया, अब हम यहाँ से जा रहे हैं। आप लोग बोलोगे कि आराम ही करते रहोगे, अब निकलो यहाँ से आगे। तो अब हम जा रहे हैं, देखिए गाड़ी को लेके आ रहे हैं। वहाँ उस पेड़ के नीचे रुके हम, काफी देर आराम किया, और अब यहाँ से चलते हैं इस रोड पर। रोड बहुत अच्छी है, गाड़ी लेके आ रहे हैं, निकालते हैं गाड़ी। आगे की जर्नी चालू है हमारी, देखते हैं कहाँ तक पहुँचते हैं। आप देखिए, मुझे तो पैदल चलना अच्छा लग रहा है, क्योंकि पैर दुख जाते हैं गाड़ी में बैठे बैठे। और रोड मतलब यहाँ कम चलती है, भीड़ भाड़ थोड़ी कम रहती है, ज्यादा नहीं। लेके चलोगे कहीं? चलो आओ बैठो, चलो तुम्हें डेजर्ट में छोड़ के आओगे। डेजर्ट में छोड़ के आओगे? चलो जी, आ गई तुम्हारी धन्नो। सीट बेल्ट
दोस्तों चल दिए हैं अब हम आगे यहाँ से। और एक चीज मैंने यहाँ पर देखी थी, वो अगर अब दिखेगी ना तो मैं आपको दिखाऊंगी क्या है वो, जब ही बताऊंगी आपको जब मुझे दिखेगी। ये कितना अच्छा झोपड़ी थी। हाँ वो है ट्यूबवेल है। हाँ ट्यूबवेल है यहाँ पे। वो पानी वानी देते हैं ना तो बना लेते हैं, खेती वेती करते हैं तो जैसे ये लकड़ियां यहाँ पे ऐसे ही डाल देते हैं, फिर इनकी बाड़ लगाते हैं, सूख जाती है ना जब, फिर बाड़ लगाते। दोस्तों हम जा रहे थे रास्ते में ही, चलते चलते ही दोस्तों मैं सोच रही हूँ वीडियो काफी लॉन्ग हो जाएगा तो आपको पूरा नहीं दिखा पाएंगे, तो इस वीडियो को करते हैं यही एंड। नेक्स्ट वीडियो में आपको कोई नई चीज नया कल्चर दिखाएंगे, आप बने रहना वीडियो में। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, खम्मा गणी, राधे राधे, जय श्री कृष्णा।